है ये, कहाँ का रहने वाला है ये, क्यों आया है ये, और इसको किसने ये बताया है। मैं शनाया राघव ब्लॉग्स की, और मैं काव्या दत्त, काव्या लाइफ की। सो आज हम लोग आप लोगों को बताने वाला है ये जो एक इन्फॉर्मेशन बहुत वायरल हो रही है कि 2025 दिसंबर ऑन द क्रिसमस डे दुनिया का अंत होने वाला है, और ये सब कुछ बोल रहा है एबो नोहा, मतलब या नाम भी अजीब है। ये इंसान घाना का रहने वाला है। इसका मेन टारगेट इस जो न्यूज़ का है वो है यूट्यूब के अलावा ट्विटर, इंस्टाग्राम एंड फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म पर भी ये आ रहा है। और ये बोलता है कि जीसस ने इसको मैसेज दिया है कि ये इस दुनिया को बचा सकता है, और ये तो यहाँ तक कि ये बोलता है कि एक बार आएगी जो कि 3 साल तक चलेगा, लाइक ऑब्वियसली नॉट अ बार, रेन आएगी जो कि 3 साल तक चलेगी। यार शनाया दीदी, मेरे को तो बहुत डर लग रहा है। काव्या, मैं बता रही हूँ ये सब कुछ एक झूठी अफवाह है, बट मेरे को भी थोड़ा सा बिलीव होने लगा है क्योंकि इसने बोला था कि जितने आप लोग को लगता है आप लोग मेरी हेल्प करवा सकते हो तो आप जाओ, और उसने सारी कंट्रीज को बोला दैट आप सब लोग क्रिश्चियन का आई थिंक रिलीजन लेके आ जाइए, है ना। तो वो लोग 5000 कुछ लोग गए हुए हैं वहाँ पर, जिन लोगों ने मिला के 6 बोटें बनाई है, जिसमें से 5 बोटों में 5000 से 10,000 लोग आ सकते हैं, और वो बोल रहा है कि एक बोट में 6 मिलियन लोग आ सकते हैं। दैट्स नॉट पॉसिबल। बट क्या दीदी, कैन बी पॉसिबल। पर काव्या, आप एक चीज़ भी तो देखो, 6 मिलियन लोग, और इसने बोला कि वाली न्यूज़ इसको 2023 में मिली, तो 2 साल में उसने 5 बोटें कैसे बना दी। ऐसे भी तो हो सकता है कि वो AI हो। पर यार काव्या, वो इतना वायरल हो रहा है कि लोगों को तो बिलीव होने लगा है उस पर। पहले कुछ लोग बोल रहे थे कि 2026 में दुनिया खत्म हो रही है, अब लोग बोल रहे हैं 25 दिसंबर को दुनिया खत्म हो रही है। इट्स लाइक सो कंफ्यूजिंग। एंड एक और बात बताओ तो ऐसे हफ्जा हर साल आती है, बट इतना जो ये अब की बार वायरल हुआ इतनी कभी नहीं हुई है। क्या वो लोग उसको सपोर्ट करने जा रहे हैं? क्या वो उसका पागल बना रहे हैं क्या? हो सकता है, क्योंकि आई डोंट थिंक सो कि उसको ऐसे किसी गॉड ने मैसेज दिया, बिकॉज व्हाई द गॉड विल चूज ओनली हिम। देयर आर 1,000 बिलियन अरब एंड लाइक मैनी पीपल्स इन द वर्ल्ड who he can give the message. यूट्यूबर्स जैसे फैक्ट जोशन इस चीज़ को कवर कर रहे हैं। इतने सारे क्लेम्स, Oh my God, that's so confusing. लगता है कि एक बहुत बड़ा सरासर झूठ है और ये हम लोगों को पागल बना रहा है। शनाया दीदी, अगर ये सच हुआ तो Who are supporting him is a fool or what they are. Are they doing good or are they doing bad? I don't know because this is so confusing. मेरे को तो लगता है ये एक अच्छी बात है। ये है या फिर एक बैड थिंग। सिंह जो एक बहुत बड़ा क्रिएटर है और एक कलयुग के बारे में चीज़ें बताता है, उसने भी एक चीज़ को क्लेम किया है। बट यस नो दीदी, यू आर राइट। News is on its peak. Comment down what are your thoughts on it. मेरे को तो लगता है, मेरे को नहीं पता क्या होने वाला है।